दोस्तों, श्रुति जी ने मुझसे एक सवाल पूछा है कि कफ के लिए कोई होम रेमेडी बताइए। ये रेमेडी ट्राइड एंड टेस्टेड है क्योंकि यही रेमेडी मैंने अपने क्लाइंट्स को बताए हैं जिनसे मुझे पॉजिटिव फीडबैक मिला है। आपको लेना है अदरक। कितना लेना है? आपके अंगूठे के बराबर। और फिर अदरक को चूल्हे पे इस तरह से गरम करना है या फिर जलाना है और उसके बाद हल्दी में इस तरह से आराम से लपेटना है और इस अदरक को आपने कम से कम 15 से 20 मिनट च्युइंगम की तरह आराम आराम से चबाना है। आगे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए जय मां भारती।